अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये है टोयोटा लैंड क्रूज़र का मकरा शिद्दात जो वर्किंग करता है, बेल्ट को वर्किंग कराता है। इसका बैरिंग जाम हो गया आगे से, इसी वजह से आवाज़ देना शुरू कर दी। वो बेल्ट भी इसका क्रैक हो गया, जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल घूम नहीं रहा। इसका लाजम आप इसका बैरिंग चेंज करें या कंप्लीट चेंज कर दें। ऐसी न्यू टिप्स एंड टिप्स जानने के लिए हमारा टिकटॉक पेज भी ज्वाइन करें और हमें सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। यह है टोयोटा लैंड क्रूज़र V8। जब भी इसके साउंड आए, इसकी प्रॉब्लम आए, आप लाजम इसको चेंज कर दें। इसका ये सब खोलना पड़ता है, फिर ये ओपन होता है। इसकी डेमो वगैरह जनरेटर खोलना पड़ता है और उसका डायरेक्शन। चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।